मिलता है। इसके लिए 2 चम्मच शहद को आधे ग्लास गुनगुने पानी में मिलाएं और इसे पिएं। रोजाना इस तरीके को अपनाने से सूखी खांसी में आराम मिलेगा। खांसी की असरकारी दवा के तौर पर आप गर्म पानी और नमक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके लिए आप गर्म पानी में चुटकी भर नमक डालकर उससे गरारे कर सकते हैं। ऐसा करने से आपको खांसी से हुए गले के दर्द से राहत मिलेगी। हल्दी वाले दूध एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। इसके अलावा हल्दी में एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुण भी होते हैं जो संक्रमण से लड़ने में मददगार होते हैं। तो खांसी की दवा के तौर पर आप हल्दी वाले दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। अदरक से भी सूखी खांसी में आराम मिलता है। इसके लिए अदरक की एक गांठ को कूटकर उसमें 1 चुटकी नमक मिला लें और दाढ़ के नीचे दबा लें। उसका रस धीरे धीरे मुंह के अंदर जाने दें और 5 मिनट तक उसे मुंह में रखें और फिर